الحمد لله وحده والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأتباعه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. صدق الله مولانا العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. میرے نہایت قابل احترام سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عزیز مکرم مولانا محمد طیب جامی کی فرمائش پر، جو بزم خطبہ پاکستان کے امیر ہیں، فن خطابت کورس کے سامعین کے لیے چند معروضات پیش خدمت ہیں. ان کا حسن ظن ہے، چونکہ میرا تعلق ایک ایسی شخصیت کے ساتھ ہے، خاندانی نسبت ہے، حضرت امیر شریعت سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ، جو اس برصغیر پاک و ہند میں اپنی دیگر خصوصیات اور صفات کے ساتھ ساتھ سب سے زیادہ جس صفت کے ساتھ معروف ہوئے وہ خطابت ہے، کہ وہ اپنے عہد کے سب سے بڑے خطیب تھے. سو اس نسبت کی وجہ سے میرے محترم بھائی نے مجھ سے یہ فرمائش کر دی کہ اس عنوان پر میں کچھ عرض کر سکوں. اپنے ٹوٹے پھوٹے تجربے کی بنیاد پر، مطالعے کی بنیاد پر، اور جن بزرگ خطباء کو میں نے سنا اپنی اس فانی زندگی میں، مختصر زندگی میں، ان سماعتوں کی بنیاد پر کچھ باتیں عرض کرنے کی کوشش کرتا ہوں. شاید آپ اس سے کوئی نفع اٹھا سکیں، اور اللہ تعالیٰ میری اس گفتگو کو میرے لیے بھی نافع بنا دے، آپ کے لیے بھی نافع بنا دے. پہلی بات تو یہ ہے کہ خطابت کیا ہے. یوں سمجھیے کہ ایک انسان نے جب گفتگو کی، اس نے کلام کیا اور دوسروں نے سنا، یہی خطابت ہے. اور یہ انسانی زندگی کا بہت ہی اہم ترین ایک شعبہ ہے. بچپن، لڑکپن، جوانی، بڑھاپا، یہ زندگی کے مراحل ہیں. اور بچپن کی توتلی زبان سے خطابت شروع ہوتی ہے، اور جب بڑھاپے میں آدمی پہنچتا ہے تو خطابت اپنی تکمیل کو پہنچ چکی ہوتی ہے. اس میں زندگی کے تجربات، علم، مشاہدہ، سب کچھ شامل ہو جاتا ہے. اور ابلاغ، اس کے اندر ایک پختگی آ جاتی ہے. حضرت امیر شریعت سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے ہی میں ان کا ایک اقتباس سنانا چاہتا ہوں. آپ فرمایا کرتے تھے کہ خطابت انبیاء کی میراث ہے. ہر نبی بنیادی طور پر خطیب ہی ہوتا ہے، مصنف نہیں. انبیاء کرام علیہم الصلوات و تسلیمات نے خطابت کے ذریعے ہی اللہ تعالیٰ کا پیغام اللہ کی مخلوق تک پہنچایا ہے.
اور خطابت پر فرمایا کرتے تھے کہ خطابت اپنا کوئی موضوع نہیں رکھتی، لیکن ہر موضوع کے ابلاغ کا نام خطابت ہے. اور خطیب کے متعلق فرماتے تھے کہ خطیب وہی کامیاب ہوتا ہے جو عوام کو ان کی سطح سے اٹھا کر اپنی سطح پر لے آئے. یہ بھی فرمایا کہ خطابت فنون لطیفہ کی غیر مرئی آواز کے اجتماعی حسن کا نام ہے. چیزوں کا حسن آنکھیں چنتی ہیں اور آواز کا حسن کانوں سے چنا جاتا ہے. یہ چند جملوں میں ایک تجزیہ اور ایک تبصرہ تھا، اور اس میں کچھ بنیادیں بھی آپ نے فراہم کر دی. ہم جب اسلامی تاریخ کا مطالعہ کرتے ہیں، سیرت طیبہ کا مطالعہ کرتے ہیں، تو تاریخ، آثار، ان سے ہمیں جو کچھ معلوم ہوتا ہے، خاص طور پر عربوں کے حوالے سے، کہ وہ فطری اور پیدائشی طور پر وہ خطیب تھے. یہ کوئی ایسا فن نہیں کہ اس کے لیے وہاں کوئی باقاعدہ ادارے تھے جس میں ان کو خطابت سکھائی جاتی تھی. ایک صفت جو کسی انسان کے اندر پوشیدہ ہے، اس صفت کو پھلنے پھولنے اور اس کے اظہار کا ایک ماحول تھا عربوں کے اندر جو ملتا تھا، اور وہ ماحول جو ہے وہ خطابت کو پروان چڑھاتا تھا. ایک تو زبان کا معاملہ بھی ہے، وحی کی زبان ہے، بلیغ زبان ہے، اور جب وہ بولتے تھے، گفتگو کرتے تھے عرب، تو خطابت کے مختلف انداز جو ہیں وہ سامنے آتے تھے. اس پر بہت کچھ لٹریچر میں ہمیں ملتا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خطابت کو ہی اسلام کی دعوت کا ذریعہ بنایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کوہ صفا پہ تشریف لائے اور اس میں فرمایا، دعوت دی کہ میں تم سے کچھ بات کرنا چاہتا ہوں. جمع ہو گئے، مکہ کے لوگ آئے، اس میں جوان بھی آئے، بوڑھے بھی آئے، بچے بھی آئے، اور ہر کسی نے اپنی اپنی سمجھ کے مطابق حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو سنا اور اس پر غور و فکر کیا. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کچھ فرمایا، اس میں جو آغاز ہے، اس میں ایک ایسا حسن ہے، اس میں ایک تجسس ہے کہ یہ لوگ غور و فکر کی طرف آئیں اور ایک سوال کیا. ظاہر بات ہے کہ یہ سوال غور و فکر کے لیے تھا کہ میں اگر تم سے کہوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے سے ایک لشکر آ رہا ہے اور وہ تم پر چڑھ دوڑے گا، کیا میری اس بات کو تم تسلیم کر لو گے؟ تو اس میں دو باتیں ہیں. ایک تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت، آپ کا وہ سارا زندگی کا وہ حصہ جو ان لوگوں کے درمیان گزرا ہے 40 برس کا، ان کے سامنے ہے، اس کی گواہی ہے. اور دوسرا، آپ پر اعتماد اس عظیم شان کردار کی بنیاد پر. تو سب نے کہا کہ بالکل ہم مان لیں گے. تو پھر وہ پیغام جو ان تک پہنچانا مقصود تھا کہ قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، کہہ دو کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، وہ کامیاب ہو جاؤ گے. تو اس پر پھر رد عمل ہے، وہ بھی ایک فطری بات ہے. اکثر لوگوں نے گھروں میں جا کے اس پر غور و فکر کیا، اس سوال پر، اور اس کا جواب تلاش کرتے رہے کہ آج جو بات فرمائی گئی ہے بات اہم ہے. لیکن سردار جو ہیں، خاص طور پر ابو لہب اور اس کی جتنی بھی وہ پارلیمنٹ تھی،
वो लोग इस पर मुश्तमिल हुए कि उनकी सरदारियां और उनकी खिता जो इख्तदार था, उनका जो इख्तियार था, वो खतरे में पड़ गया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह दावत मुअस्सर हुई, गो के इस दावत के निफाज के लिए एक सफर तवील करना पड़ा। मदीना तय्यबा, हिजरत, फिर वापसी, फिर फतह मक्का, फिर खिताब हुआ और नबी अलैहिस्सलाम ने पिछला ताना कोई नहीं दिया। फरमाया तो यही कि बताओ आज तुम्हारे साथ क्या सलूक करूं, फिर सवाल था। और इसके अंदर जो हुस्न है, इसके अंदर जो अखलाक है, वो अपने कमाल पर है। तो बड़ी समझदार कौम थी, बाशऊर कौम थी वो, जिसके अंदर अल्लाह पाक ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबूस फरमाया था। तो जवाब यही दिया कि आप तो अखिल करीम हैं, बहुत ही मेहरबान भाई हैं, और एक मेहरबान भाई अपने भाइयों के साथ जो सलूक करता है उसकी तवक्को आपसे रखते हैं। तो आपने वही सलूक उनसे किया, अंतुम तलका, जाओ आजाद हो तुम, और आम माफी हो गई। फिर वो सारे लोग दार इस्लाम में दाखिल हो गए। ये खिताबत की भी मेराज है और नबूवत अपने कमाल पर है और तबलीग जो है वो अपनी तकमील पर है, हर चीज अपनी बुलंदी और अपनी तकमील पर पहुंची है। एक चीज जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुतबात के अंदर हमें खास तौर पर मिलती है, वो खुतबात में इख्तिसार है, जामियत है और बलागत है उसके अंदर। जाहिर बात है कि ये कलाम नबूवत है और अल्लाह ताला ने ये सिफत हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खास तौर पर अता फरमाई। और गुफ्तगु मुख्तसर है लेकिन इल्म उसके अंदर बेपनाह है। आज हम देखते हैं कि हदीस पाक का हम मुताला करते हैं, हदीस पाक का जुमला एक है, मसलन आपने फरमाया इन्नमा बुइस्तु मुअल्लिमा, दूसरी हदीस का जुमला बुइस्तु लियुतम्मिमा मकारिमल अखलाक, अब मुअल्लिम बनाकर भेजा गया हूं तो अब इसको आप फैला लें। इस पर मुहद्दिसीन ने इतना कलाम किया है और बहसियत मुअल्लिम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो मेहनत है, जो बनी नौ इंसान के लिए जो खिदमत है, वो अहाता तहरीर में आज तक मुकम्मल नहीं आ सकी। और इसलिए भेजा गया हूं कि तुम्हारे अखलाक मुकम्मल कर दूं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जब अखलाक हमारे सामने आते हैं तो वो हमारे अहाता तहरीर में वो पूरे पूरे नहीं आ सकते, बेपनाह हैं। इतना कलाम है इस पर मुहद्दिसीन का, मुफस्सिरीन का, कि अखलाक बयान हो रहे हैं, 1441 साल हो गए आज तक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के मुख्तलिफ पहलुओं पर, हर हर गोशे पर अलग अलग से लोगों ने मेहनत करके इतना कुछ अल्लाह की मखलूक के सामने पेश कर दिया है, लेकिन तिश्नगी और प्यास बाकी है। तो कलाम मुख्तसर है, इल्म बेपनाह है। तो जिस तरह तमाम अंबिया खतीब थे और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खतीबुल अंबिया हैं, जहां नबीयुल अंबिया है वहां खतीबुल अंबिया भी हैं, तो सहाबा भी सब के सब खतीब थे। गो किसी भी नबी ने किताब नहीं लिखी, ये काम वो नहीं करते थे। अंबिया के मकाम से ये फिरोतर मकाम है कि नबी ना किताब लिखता है ना पढ़ता है, लेकिन नबी जो कुछ बयान करते हैं वो किताबों पर भारी है और क़यामत तक भारी रहेगा, उसको सुना जाए, उसको लिखा जाए। तो सहाबा रजी अल्लाह अन्हुम व रज़वान हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुतबात भी सुनते थे और उनको याद भी करते थे और उनको लिखते भी थे। चुनाचे खुतबात नबवी जमा है, अहादीस ये भी आपका कलाम है, गुफ्तगु है, मुख्तसर भी है, कुछ अहादीस कुछ
طویل بھی ہیں موقع کی مناسبت سے. تو صحابہ نے ان کو بھی لکھا اور حضور علیہ السلام کے حکم سے لکھا کہ تم لکھو. تو صحابہ خطیب بھی تھے اور صحابہ کاتب بھی تھے, قرآن کو بھی لکھا حدیث کو بھی لکھا. پھر تابعین کا دور آیا تو ان میں بھی خطیب تھے, بڑے بڑے خطیب تھے, اور ہر خطیب کا اپنا ایک انداز تھا, اپنا اس کا ایک مزاج تھا, اس کی اپنی کچھ صفات تھی. لیکن بنیاد جو ہے, بنیاد اگر تو وہ مسلمان ہے تو اس کی بنیاد قرآن ہے, حدیث ہے, سنت ہے, صحابہ کا عمل ہے. اسی کو بنیاد بنا کر وہ اپنی خطابت کو آگے لے کے چلتا ہے, اور اسی دائرے کے اندر رہتے ہوئے اپنی بات کو آگے پہنچاتا ہے, کوشش کرتا ہے. یعنی ہم دیکھتے ہیں کہ ایک طرف حجاج بن یوسف کے مظالم ہیں اور دوسری طرف اس کی خطابت ہے. کمال خطیب تھا. جس دن وہ اقتدار سنبھالنے کے لیے آیا تو اس نے آ کر قوم کے سامنے کھڑے ہو کر اس نے کہا, کیا یوہن ناس, اے لوگو, میں نے تم پر اقتدار اللہ سے مانگ کر لیا, اور میں جب گھر سے چلا کہ آج میں اپنی قوم سے مخاطب ہونے والا ہوں, تو تمہارے لیے ایک تحفہ لے کر میں گھر سے چلا تھا. اب دیکھیں اس کے اندر بھی گفتگو کے آغاز میں ہی ایک جستجو اور غور و فکر کی ایک بات اس نے پیش کی کہ میں گھر سے چلا تو ایک تحفہ تمہارے لیے لے کر نکلا تھا, لیکن وہ راستے میں کھو گیا. یہاں مزید اس نے ایک پریشانی پیدا کر دی, تجسس پیدا کر دیا کہ کیا تحفہ تھا جو گھر سے لے کے نکلا اور وہ راستے میں کھو گیا. تو پھر کہا کہ میں اس کی جگہ ایک نیا تحفہ تمہارے لیے لے کے آیا ہوں. گھر سے جب میں نکلا تو تمہارے لیے ایک میں درہ لے کر نکلا تھا تمہاری پٹائی کے لیے, وہ گم ہوا, تو پھر میں تمہارے لیے بہترین تحفہ جو لے کر آیا ہوں. تو اس نے میان سے تلوار کھینچی اور اس کو فضا میں لہرایا کہ یہ تمہارے لیے لے کر آیا ہوں. تو علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ نے تاریخ میں لکھا ہے البدایہ و نہایہ میں کہ جب اس نے تلوار لہرائی اور یہ جملہ کہا تو کچھ لوگ جو اس کو پتھر مارنے کے لیے آئے کھڑے تھے اور ہاتھوں میں انہوں نے کنکریاں لی ہوئی تھیں, تو ان کی مٹھیاں کھل گئیں اور کنکر نیچے گر گئے. یہ ہیبت تھی, اور جس انداز سے اس جملے کو ادا کیا ہوگا ظاہر بات ہے وہ خطابت کی انتہا ہے. میں نے یہ ایک مثال دی کہ خطابت میں ہیبت بھی ہے, اس میں جلالت بھی ہے, لیکن خطابت میں دعوت بھی ہے, خطابت میں عاجزی اور انکساری بھی ہے, اور خطابت کے اندر ایک تحور بھی ہے, خطابت کے اندر ایک تجسس بھی ہے. یہ کیفیات ہیں خطابت کی. تو خطابت نبوی کی جو بنیاد ہے وہ علم وحی ہے, اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہم و رضوان عنہم کی خطابت کے اندر خطابت نبوی کا عکس جمیل ہے. اسی طرح تابعین کے اندر بھی یہ صفات منتقل ہوتی آئیں. اب عام امت ہے اور قیامت تک چلتی رہے گی, تو امت میں جتنے بھی لوگ داعی بن کر آئے ہیں, کوئی پیغام قوم کو دینے کے لیے آگے بڑھتے ہیں, قیادت کرنے کے لیے وہ آگے نکلتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو توفیق دیتے ہیں اور وہ کو کام کرنا چاہتے ہیں, تو ان کے لیے بنیادی باتیں تو وہی ہیں, لیکن ماحول کے بدلنے سے اور افراد کے بدلنے سے, طبیعتوں اور مزاج کے بدلنے سے گفتگو کے انداز بھی ساتھ ساتھ بدل رہے ہیں. ماضی میں بھی بدلتے آئے, کچھ اب بدل گئے اور مستقبل میں بھی یہ بدلتے رہیں گے. اس لیے کہ مقصود ابلاغ ہے, بات کو پہنچانا ہے. جس ماحول میں بھی آپ ہیں اس ماحول کو سامنے رکھتے ہوئے ایسی حکمت اور ایسا انداز اختیار کیا جائے کہ آپ اپنی بات کو مؤثر طریقے سے لوگوں تک پہنچا سکیں. خطابت کے لیے بنیادی چیز موضوع کا تعین ہے, اور سب سے زیادہ جو ہمیں موقع ملتا ہے
खास तौर पे हम जो मौलवी कहलाते हैं जुमे में अवाम से गुफ्तगू का, तो उसमें मौजू का तायुन इंतहाई ज़रूरी है। तो उसमें वक्त भी मुख्तसर होता है और मौजू का तायुन करके सबसे बुनियादी चीज़ है कि आयात कुरआनी उनका तायुन किया जाए। और अब कोई मसला नहीं है इस पर, मजामीन कुरान हकीम के उन्वान से कई इशारिये बन चुके हैं, इस पर किताबें आ गई हैं, अरबी में भी मौजूद हैं, उर्दू में भी मौजूद हैं। और अहादीस उनका इंतखाब, कुरान और हदीस, सीरत तय्यबा, कोई वाकया जो आपके इस जो भी मौजू मुतय्यन किया है उसके साथ मुनासबत रखता है, उसको जहन में रखा जाए और तरतीब में उसको रखा जाए। फिर इसी तरह सीरत सहाबा के, सीरत तय्यबा की अमली जो तस्वीर है, जो तावीर है, वो सहाबा इकराम रजी अल्लाह अन्हुम की सीरत में हमें मिलेगी। ये बुनियादी चीजें हैं, तो इसको तैयार जरूर करना चाहिए मौजू का इंतखाब करके। और कुरान करीम की आयात ज्यादा तिलावत करनी चाहिए। इसकी दो जो इसके फायदे हैं, सबसे पहला फायदा तो यह है कि तिलावत कुरान करीम मुस्तकिल इबादत है, उसका सवाब है, पढ़ने का और सुनने का दोनों को सवाब मिलेगा। दूसरा यह है कुरान करीम अपना एक असर रखता है, अल्लाह की किताब है, इसकी तिलावत के अंदर अल्लाह पाक ने बहुत ही असर रखा है कि सुनने वाले जब कुरान करीम की आयात सुनते हैं तो उसके बाद उसको समझने के लिए उनके दिलो दिमाग जो हैं वो आमादा और तैयार होते हैं और एक तलब उसके अंदर पैदा हो जाती है कि जो आयात पढ़ी गई हैं इनका तर्जमा हमें मालूम हो, जो अहादीस पढ़ी गई हैं उनका तर्जमा, उनका माना, उनका मफहूम ये हम तक पहुंचे और हम उसको सीखें और समझें। ये कुरान करीम का एजाज है। फिर कुरान करीम के तलफ़ इसका बहुत ज़्यादा अहतमाम करना चाहिए। आम तौर पर हमारे जो मरवजा वाइजीन चलते हैं तलफ़ कुरान करीम का ठीक नहीं होता, उसका बुरा असर पड़ता है बच्चों पर, ख़ास तौर पर कि वो उसी अंदाज में पढ़ने की कोशिश करते हैं, सुर देखते हैं तलफ़ नहीं देखते। तो कुरान करीम को सही तलफ़ के साथ पढ़ना चाहिए और तलफ़ सीखने के लिए अरब कुर्रा की तिलावतें, तो इंटरनेट की दुनिया है, मौजूद है उस पर इतना कुछ। और ख़ास तौर पर अगर शेख मोहम्मद सिद्दीक अलमनशावी रहमहुल्लाह उनकी तिलावतों को सुना जाए, वो हदर में भी मौजूद हैं और तजवीद और किरात के अंदर भी, मुख्तलिफ लहून के अंदर भी मौजूद है, उनको सुना जाए और अपने तलफ़ को दुरुस्त किया जाए। तारीख को भी साथ रखा जाता है लेकिन तारीखी वाकयात को कुरान, हदीस और सीरत तय्यबा, सीरत सहाबा, इजमाए उम्मत, इन बुनियादों को सामने रखते हुए तारीखी वाकयात को जो उससे मुनासबत रखते हों, तायिद करते हों, उनको बयान किया जाए। तारीख में बेसरोपा बातें भी हैं, लोगों की ज़ाती आरा भी हैं और उससे नुकसान होता है। और हमें अपनी गुफ्तगू के अंदर कोशिश करनी चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा कि हम अपनी बात कम से कम कहें लोगों से, अल्लाह और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएँ, सहाबा किराम की ज़्यादा से ज़्यादा बातें उन तक पहुँचाएँ, उन वाकयात को उन तक पहुँचाएँ। इसलिए कि दीन तो हमेशा के लिए है, क़यामत तक के लिए है, हर ज़माने में तरोताज़ा है। कुरान भी, हदीस भी, हुज़ूर अलैहिस्सलाम की सीरत भी, आपकी सुन्नत भी, आपकी जिद्दोजहद भी, सहाबा के आमाल, इजमाए हर चीज़, इजमाए उम्मत, वो क़यामत तक तरोताज़ा है, हर ज़माने के लिए काफ़ी है। तो उस पर ज़्यादा हमें इन्हिसार करना चाहिए। हमारी गुफ्तगू तो फिर मुतनाज़ा हो सकती है लेकिन कुरान, हदीस, सुन्नत, सहाबा का अमल वो मुतनाज़ा नहीं हो सकता। उस पर हम पूरी कुव्वत के साथ खड़े हो सकते हैं कि ये तो हमारा असासा है,
ये हमारी बुनियाद है, इससे हम पीछे नहीं हट सकते। अब खिताबत की यानी खिताब की तैयारी के लिए जो कुछ देखते हैं मजीद, उसमें किताबों का इंतखाब ये भी एक मेयार हमसे चाहता है। मार्केट में कारोबारी बुनियाद पर बहुत कुछ आ गया। मैं जो कुछ बोल रहा हूँ इसको कल किताब बना के को पेश कर दे, ये को ऐसी बात नहीं है कि जिससे लोग उस तरह नफा उठा सकें जिस तरह उठाना चाहिए। तो आम लोगों की गुफ्तगू को भी, जिसके अंदर बहुत सारे नकायस हैं और बात सही तरीके से नहीं पहुंचाई जा रही, उसको भी जमा करके और गैर मुस्तनद वाकयात, गैर मुस्तनद बातें, कुरान और हदीस की गलत ताबीरात और तशरीहात, इधर उधर से सुनी सुनाई पड़ी हुई बातें बगैर किसी तहकीक के उनको बयान किया गया और वो किताबें शाये होकर मार्केट में आ गईं और ऊपर से लिख दिया पसंद फरमूदा फलां हजरत अकदस। ये एक बड़ा मसला है हमारे माहौल के अंदर। तो अब जिस जिस आदमी ने उसको उठाया, जो जिस हजरत के साथ मोहब्बत रखता है उसने अपने हजरत का नाम पढ़ा और किताब ले ली और शुरू हो गए। तो बेशुमार चीजें ऐसी सामने आई है मुताले के अंदर कि वो मेयारी चीजें नहीं है, उसका अवाम के अंदर नुकसान है। खतीब को इस बात का इदराक होना चाहिए कि आज जो कुछ मैं बोल रहा हूं ना, सुनने वाले मुझसे ज्यादा इसको जानते हैं। ये बात हमेशा जहन में रखनी चाहिए, इसलिए कि अब लोग यानी जो कुछ अब इंटरनेट पर आ गया है, सोशल मीडिया पर आ गया, लोग पढ़कर आ रहे हैं, लोग सुनकर आ रहे हैं, तो आपको वो बात करनी चाहिए कि जो मुस्तनद हो, जो सही हो, और इधर उधर की बातों से जितना अपने आप को बचाकर आप आगे चलेंगे, आप अपनी बात को, अपने पैगाम को लोगों तक सही तरीके से पहुंचा सकेंगे। तो हमने अपने बुजुर्गों से सुना कि सीरत तय्यबा का मुतालिया किया जाए, और खास तौर पर हम मौलवियों के लिए हजरत मौलाना सैयद अबू मुआविया अबू ज़र बुखारी रहमतुल्लाह अलैह, जानशीन अमीर शरीयत, फरमाया करते थे कि हजरत मौलाना मोहम्मद इदरीस कांदलवी रहमतुल्लाह अलैह की सीरतुल मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसको मुस्तकिल मुताले में रखे। और इसी तरह हयातुस सहाबा हजरत मौलाना मोहम्मद यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह की, उसको मुस्तकिल मुताले में रखे। इसी तरह फरमाते थे कि मारिफुल हदीस हजरत मौलाना मोहम्मद मंजूर नुमानी रहमतुल्लाह अलैह, उसको मुताले में रखे। ये बुनियाद है, और उसमें अहादीस को जिस तरह उन्होंने मसाइल के एतबार से, मौजूआत के एतबार से उसकी दर्जा बंदी करके फिर उसकी उसका तर्जमा, उसकी तशरीह, यानी उससे हम मौलवी ज्यादा नफा उठा सकते हैं और उसको आसान तरीके से आगे बयान कर सकते हैं। तो इन चीजों को सामने रखना चाहिए, बड़ी मजबूत किताबें हैं ये। इसी तरह जो खुतबात हैं उसके अंदर खासतौर पर हकीम उल उम्मत हजरत मौलाना मोहम्मद अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह, उनके मवाइस खुतबात, इनको मुताले में रखना चाहिए। जो कुछ उन्होंने लिखा, जो तहकीक उन्होंने की, हम नहीं पहुंच सकते वहां। उन्होंने अपनी जिंदगियां कुरान करीम को समझने और समझाने में, हदीस पाक को समझने और समझाने में अपनी जिंदगियां खपा दी, और जिस खलूस और लिल्लाहियत के जज्बे के साथ दीन के दावत और इबलाग का काम उन्होंने किया, हम तो उनकी गर्द पा को भी नहीं पहुंच सकते। इसलिए अपने इन असलाफ से हमें पूरा पूरा इस्तफादा करना चाहिए। ये आम जो हम उर्दू खा तबका है उससे गुफ्तगू करते हैं, या हमारे मदारिस से निकलने वाले जो तलबा अभी खिताबत के इब्तदाई उस दौर में होते हैं, उनके लिए वैसे तो उम्महातुल कुतुब मौजूद है। अहादीस की किताबों को देखा जाए और अरबी तफासीर को देखा जाए और इसी तरह तारीख को देखा जाए, और तारीख को पढ़ने और समझने के लिए मेयार भी कुरान और हदीस को मुकर्रर किया जाए, जो तारीख का मवाद कुरान और हदीस के साथ इत्तेफाक करता है
उसको बयान किया जाए और जो उससे मुख्तलिफ है उसको छोड़ दिया जाए। तारीख हुज्जत नहीं है, कुरान और हदीस हुज्जत है। तो तारीख जितनी कुरान और हदीस के साथ इत्तेफाक कर जाए उसको तस्लीम कर दिया जाए। खुतबात हकीमुल इस्लाम हजरत मौलाना तारीख मोहम्मद तैयब कासमी रहमतुल्लाह अलैह, इसको जरूर मुताले में रखा जाए। बहुत ही अजीम शान ये एक काम हुआ है और इससे आप इतना नफा उठा सकते हैं कि सारी जिंदगी इसको पढ़ते रहे ना तो हमारी गुफ्तगू जो है वो खत्म नहीं होगी। अब इसको पेश कैसे करना है, गुफ्तगू कैसे करनी है, तो मैंने शुरू में जो आयत करीमा तिलावत की उदु इला सबील रब्बिक बिल हिकमत वल मौइज़त अल हसना वजादिलहुम बिल्लती हिय अहसन। अल्लाह पाक ने कुरान करीम में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पूरा तरीका जो है वो तालीम फरमाया और नबी अलैहि सलाम ने इस आयत को सहाबा को सुनाया, समझाया और उस तरीके को अमली तौर पर सहाबा के सामने पेश किया। सहाबा ने देखा कि हुज़ूर कैसे दीन की दावत देते हैं, हुज़ूर कैसे लोगों से खिताब करते हैं, कैसे मुखातिब होते हैं। वो एक सादा सा शेर है, हाफिज लुधियानवी एक शायर थे, अल्लाह ताला उनकी मगफरत फरमाए, बहुत नातें लिखी उन्होंने, कई मजमूए हैं, कि बात करने की अदा होती है, बात करने की अदा होती है, निखते गुल भी सदा होती है। बात करनी है ना, वो किसी अच्छे से अच्छे लहजे में भी आदमी सख्त से सख्त बात कह सकता है और वो हो जाती है, लोग कबूल भी कर लेते हैं उसको। गुफ्तगू के लिए जबान पर उबूर, अगर हम उर्दू में गुफ्तगू कर रहे हैं तो उर्दू जबान पर हमें उबूर होना चाहिए। कम अज कम जितनी हम गुफ्तगू करें उसमें 80-90% अल्फाज तो हमारे सही तलफ्फुज के साथ लोगों तक पहुंचें। हम जो कुछ बोलेंगे तलफ्फुज गलत होगा तो लोगों का तलफ्फुज भी गलत हो जाएगा। हमारे मीडिया ने जो सबसे बड़ा नुकसान पहुंचाया है कि हमारी जबान को खराब कर दिया, उर्दू को खराब कर दिया, पंजाबी जबान को खराब कर दिया, अंग्रेजी जबान को खराब कर दिया। उसके अंदर जो आया उसने एक अपना ही लहजा दे के और उसका बेड़ा गर्क कर दिया, नुकसान वाली बात है। तो जबान पर उबूर और उसके लिए अदब का मुतालिया, अदबी किताबों को देखा जाए और नसर के ऐसे ऐसे शाहकार हैं, मौलाना अबुल कलाम आजाद को पढ़ा जाए ना, गुबार खातिर पढ़े तो अंदाजा होगा कि उर्दू क्या है। मैंने एक किताब का नाम लिया, मतलब बेशुमार अदब का लिटरेचर हमारे मौजूद है हमारे यहाँ माहौल के अंदर, उसको देखा जाए, जस्ता जस्ता उसको मुताले किया जाए और अपनी जबान को दुरुस्त किया जाए, लुगत को सामने रखा जाए और उसमें तलफ्फुज का सही सही जैसे इंदराज है उसको देखकर तलफ्फुज को वैसे ही उसको उसका इजहार किया जाए। इसी तरह अशआर हैं, शेर पढ़ते हैं लेकिन हमारे मजहबी माहौल के अंदर आमतौर पर शेरों का बेड़ा गर्क होता है। किसी की टांग तोड़ दी, किसी का हाथ तोड़ दिया, कोई मिसरा छोटा है कोई मिसरा बड़ा है और फिर सुर लगा के छोटे मिसरे को हम बड़ा करते हैं, सुर के जरिए बराबर करने की कोशिश करते हैं। इस किस्म के जो अंदाज हैं उससे अवाम के अंदर एक तासुर अच्छा नहीं होता। लोग शेर को पढ़ने वाले, शेर को जानने वाले और अदबी ज़ौक रखने वाले लोग भी मौजूद हैं। हमें ये इदराक होना चाहिए कि हमारे मुखातिबीन में जो लोग बैठे हुए हैं इनमें हर शोबे का आदमी मौजूद है और हमें हर तरीके से वो देख रहा है, जांच रहा है, परख रहा है हमारी हरकत और सकनात को, हमारी गुफ्तगू के अंदाज को और जो कुछ हम कह रहे हैं उसको हर पहलू से हर शोबे का आदमी हमें देख रहा है, परख रहा है। तो अल्लाह ताला से दुआ ये करनी चाहिए कि अल्लाह हमारी इस गुफ्तगू को मुअस्सर बना दे। ये एक बुनियादी चीज है। मैंने शुरू में एक बात अर्ज की कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुतबात कम से कम हैं, मुख्तसर हैं लेकिन जामिया ज्यादा है। मैंने इसमें गौर किया तो एक बात समझ में आई कि आज हम जितना ज्यादा बोलेंगे हमारी गुफ्तगू में
मोतरिस को ज्यादा से ज्यादा उसको मवाद मिलेगा एतराज करने के लिए, और जितना कम बोलेंगे उसको उतना कम मवाद मिलेगा। वैसे हदीस पाक में है भी कि हमारी जबान के साथ जो है वो बलाएं बंधी हुई है, तो इसको जितना कम इस्तेमाल हम कर सकते हैं उतना ही कम इस्तेमाल करना चाहिए। ज्यादा इस्तेमाल से जाहिर बात है कि वो फसाद ही फैलेगा, फिर बलाएं आएंगी और उसके मज़ाहिर हम रोज देखते हैं अपने मुआशरे के अंदर, अपने माहौल के अंदर। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुतबात का मुतालिया और उस अंदाज को, और ये भी है कि बाज दफा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बात को तीन तीन मर्तबा उसको दोहराते, इरशाद फरमाते, ताकि लोगों को जहन नशीन हो जाए, लोगों को याद हो जाए। साहबा ने हदीसें ऐसे नहीं लिख ली, इसी वजह से कि उनको हदीसें याद हो गई। तो इस बात को हमेशा मद्देनजर रखना चाहिए। इलाकाई जबाने हैं, अगर हमें इलाकाई जबाने जहां कोई जबान बोलनी पड़ती है तो उस पर उबूर होना चाहिए, वरना उसको न बोला जाए। और अगर कोई बात किसी भी इलाकाई जबान में पहुंचाना चाहते हैं तो फिर वो जितनी बोली जाए वो बात उतनी ठीक बोली जाए। आप सरायकी इलाके में हैं तो सरायकी मुहावरा, सरायकी लबो लहजा, वो आपको मालूम होना चाहिए कि इसके भी कई लहजे हैं, कदम कदम पे तो लहजे बदलते हैं। तो आप जहां खड़े हैं वहां क्या लहजा है, लोग किस अंदाज में इस जबान को बोलते हैं, मुहावरा क्या है यहां, उसको सामने रखना चाहिए, वरना छोड़ देना चाहिए और उर्दू के अंदर ही बात करके अपनी बात को मुकम्मल कर देना चाहिए। पंजाबी हैं तो फिर पंजाबी आनी चाहिए आपको, और उसमें कोई दिलचस्पी की बात है, कोई लतीफा है, कोई बर्जस्ता गोई है, तो कम से कम, और उसके अंदर भी इब्तिजाल ना हो, हुस्न हो, कि लोग आपके उस बयान से, उस लतीफा गोई से या उस तंज से मुतनफ़िर होने की बजाय उससे लुत्फ़अंदोज हो। असल बात यह है, और ये दरमियान में एक तफरी होती है कि अगर तकरीर कुछ तवील हो गई है तो उसमें एक तफरी का समा के लोगों के अजहान जो है वो कुछ अगर दूसरी तरफ मुतवज्जे हो गए तो फिर यकजाई हो जाए और कुछ थोड़ा सा तरोताजा हो जाए। इन बुनियादी चीजों को हमें मलहूज़ खातिर रखना चाहिए। और देखें कि वाज, दर्स, तकरीर, खिताब, उसमें फिर एहतजाजी तकरीर है, एहतजाजी खिताब है, अवामी खिताब है, एक पार्लियामेंट में खिताब है, एक मुकालमा है, एक मुजाकरा है। ये फर्क है इसमें कि मैं एक गुफ्तगू एक एहतजाजी जलसे में कर रहा हूं, उसका अंदाज ही मुख्तलिफ है कि मैं लोगों के जज्बात को उभार रहा हूं, उनको एक बड़े मकसद के लिए मैं उनके जज्बात को उभार कर उन्हें मंजिल तक पहुंचाना चाहता हूं, उन्हें खड़ा करना चाहता हूं, उनके अंदर एक जोश, एक जज्बा, एक वलवला उनके अंदर पैदा करना चाहता हूं। लेकिन ये मसलन हम अपने भाइयों को नमाज पढ़ने की तलकीन करते हैं, तरगीब देते हैं, तो उसमें यही है कि मेरे बेटे नमाज पढ़ो, मेरे भाई आओ नमाज पढ़ो, अल्लाह ताला ने हम पे फर्ज की है, नमाज के ये फवायद हैं इस दुनिया में और आखिरत के अंदर, ये इसके फजाइल हैं। इसको अगर मैं एहतजाजी अंदाज के अंदर नमाज की तालीम और उसकी तरगीब एहतजाजी अंदाज में अगर मैं करूँगा तो खुद सोचना चाहिए कि इसके क्या असरात होंगे। मैं दुआ मांग रहा हूं तो दुआ के अंदर तो आहुजारी है, आजी है, इनकसारी है, इल्तिजा है अल्लाह की बारगाह में। तो पिछले दिनों मैं सुन रहा था नेट पर, एक किसी ने एक दुआ जो है वो उसका वॉइस मैसेज भेजा मुझे, तो ऊपर उसने लिखा था कि एक बुजुर्ग की शदीद गुस्से में दुआ। तो मुझे तो उन्वान पढ़ के ही इस पे बड़ी हंसी आई कि भाई दुआ में गुस्सा, अल्लाह ताला से क्या गुस्सा कर रहे हैं, दुआ में तो इल्तिजा है भाई। तो
ऐसा भी है कि हम दुआएं करते हैं और दुआ में हम पूरी तकरीर कर जाते हैं, यानी एक तकरीर हमने पहले की तो हमारी तसल्ली नहीं हुई, हमने जो कुछ बाद में याद आया वो दुआ के अंदर हमने बयान करना शुरू कर दिया और लोगों को एक मुश्किल में डाल दिया। लोगों के वक्त का भी एहसास करना चाहिए कि लोग आपके लिए वक्त निकाल के आए हैं और अपनी जरूरियात को मौकूफ करके, अपने मामलात को मौकूफ करके लोग आए हैं आपकी बात सुनने के लिए, लोगों की मेहरबानी है। तो लोगों के इस एहसान का बेहतरीन बदला उनको देना चाहिए कि उनको कम से कम वक्त में उनको अपनी बात पहुंचा के उनको फारिग करना चाहिए ताकि वो जाके अपना काम करें। गुफ्तगू तो मैंने भी कुछ तवील कर दी, लेकिन चूंकि अकेला बैठा हूं और ये रिकॉर्डिंग हो रही है और आप भी इसको जब सुनेंगे तो आपके पास भी खासा वक्त होगा और इस काम के लिए आप वक्त निकाल कर बैठे होंगे, तो मौजू के अतबार से जरूरत थी कुछ बातों को तफसील से करने की। तो वाज जो है उसका अंदाज कुछ और है, वल मौइज़तिल हसना, उसके अंदर एक दिलकशी है, उसके अंदर एक जाज़बियत है, उसके अंदर एक हुसन पैदा करें, उसके अंदर एक दलील है और उसका पैराया बयान कुछ और है, दर्स है बिल्कुल मुख्तलिफ चीज है। वो सबक पढ़ाना है, दर्स कुरान करीम, दर्स हदीस बिल्कुल मुख्तलिफ चीज है, उसका अंदाज भी मुख्तलिफ है, तकरीर है बिल्कुल मुख्तलिफ अंदाज है, खिताब है उसके अंदर ऐसा भी है कि आमद होती है, अल्लाह ताला बातों को सुझाते हैं और आदमी बाज़ औक़ात बगैर किसी तैयारी के भी बोलने लग जाता है और बोलता चला जाता है, अल्लाह सुझाते चले जाते हैं। क्योंकि ये वर्षा अम्बिया है ना, तो इस खिताबत के अंदर भी कई मौजे होते हैं। हमारे साथ कई दफा ऐसा हुआ, तैयारी की, मौजू सारा बिल्कुल तैयार किया, एक जहनी तरतीब बनाई और जो ही मस्जिद में दाखिल हुए जुमे के खिताब के लिए तो शू करके सारा कुछ दिमाग से उड़ गया, बल्कि वो जदीद जबान में कहते हैं कि सिम बंद हो गई, डिस्क ही उड़ गई कि क्या पढ़ के आया था, क्या तरतीब बनी थी, मिंबर पे बैठा या अल्लाह जब या अल्लाह क्या होगा आज मेरे साथ। तो फिर इस्तिग़फ़ार है, अल्लाह से मदद मांगी जाए इसके, यानी हम अपने इल्म पर जब इन्हिसार करके जाते हैं कि मैं, एक तकबुर भी पैदा हो जाता है, बड़ा आलिम हूं, बड़ा खतीब हूं, बड़ा आज मैंने मुताला किया, बड़ी तकरीर ठोक बजा के करेंगे और ऐसी लगेगी कि क्या याद करेंगे लोग। तो साहब ये अल्लाह ताला को ये अंदाज पसंद नहीं है। तो अपने साथ तो ये कई मर्तबा बीता, बिल्कुल यानी खुतबा शुरू कर दिया, जाके इस्तिग़फ़ार किया, खुतबा शुरू कर दिया, उस वक्त तक कुरान करीम की आयत जहन में नहीं थी, लेकिन जो ही खुतबे के अल्फाज मुकम्मल हुए अल्लाह पाक ने खटाक से दिमाग के अंदर एक आयत करीमा जो है उसको डाल दिया और उसने मेहरबानी कर दी, उसने शफकत फरमा दी, उसने अपनी रहमत कर दी। उस आयत करीमा को पढ़ा और गुफ्तगू का आगाज हो गया, फिर कुरान का इबलाग, अल्लाह अकबर, कुरान का एजाज, कुरान की बरकत, सुबहान अल्लाह, कि उसमें फिर आदमी चलता चला गया, फिर अहादीस भी याद आती गई और असल बुनियादी चीज इस्तिग़फ़ार है, अल्लाह से अपनी इस खता पर माफी मांगना और अल्लाह ही से इस गुफ्तगू के अंदर बरकत को तलब करना। हज़रत अमीर अशरिया सैयद आवला शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह का मामूल था कि वो इस्तिग़फ़ार बहुत करते थे और तकरीर से पहले पढ़ते भी थे और खास तौर पर सुभानक ला इल्मा लना इल्ला मा 'अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम इस आयत करीमा को पढ़ते थे, रब इशरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हु क़ौली, और इसी तरह सूरह अलम नशरह, इसको खामोशी से तिलावत करते थे, आवाज नहीं आती थी, और फिर 10 मरतबा दुरूद पाक पढ़ते थे, सल्लल्लाहु अला नबीना व हबीबिना मोहम्मद, इसको अपने हाथ की उंगलियों पर पढ़ते थे और छोटी उंगली से पढ़ते हुए अंगूठे तक आते थे, फिर छोटी उंगली से ही मुट्ठी को खोलते हुए अंगूठे को खोलते थे, 10 दफा पढ़ के हाथ पे भी फूंक मारते थे, अपने सीने पर भी फूंक मारते थे,
और मजमे पर भी फूंक मारते थे कि या अल्लाह बस इस कलाम की बरकत से और खतीबुल अंबिया हजरत मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो सिफत आपने अल्लाह उनको अता फरमाई थी, मुझे मेरी औकात के मुताबिक उसमें से कुछ हिस्सा अता फरमा दें ताकि मैं अल्लाह आपके दीन की बात को आपकी मखलूक तक पहुंचा सकूं। और ये भी मामूल था कि ये सब कुछ पढ़ के इसका इसाले सवाब हदिया करते थे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में, आपकी आल, आपकी अजवाज मुतहरात उम्महातुल मोमिनीन और इसी तरह खुलफाए राशिदीन और तमाम सहाबा रज़ी अल्लाहु अन्हुम उनकी खिदमत में हदिया इसाले सवाब करके फिर गुफ्तगू का आगाज फरमाते थे। अल्लाह पाक उसके अंदर बरकत पैदा फरमा देते थे। एक बात फरमाते थे कि मैंने कभी तकरीर की तैयारी नहीं की, बस जो पढ़ा हुआ है उसको याद करता रहता था, तैयारी नहीं की। तो एक मरतबा ऐसा हुआ, ये इनफरादी नौईयत का वाकया है, ये हर आदमी इस पर नहीं चल सकता, बस अल्लाह पाक जिसको कुछ सिफत अता फरमा दे। तो कहते हैं कि मुंबई में जलसा था कांग्रेस का और जवाहरलाल नेहरू के वालिद मोतीलाल नेहरू के घर में कांग्रेस का इजलास था, वहां से उठे और जलसागाह में आ गए और साइमन कमीशन आया हुआ था और बर्रे सगीर की तकसीम का जो मंसूबा था उस पर मुजाकरात चल रहे थे और मंसूबे सामने आ रहे थे। तो वहां तकरीर थी, तो मैंने पहली मरतबा जिंदगी में एक तरतीब बनाई कि इस तरह इन नुकात को मैं तरतीब से बयान कर दूंगा। तो वहां जब मैं पहुंचा तो मोतीलाल नेहरू ने वो तमाम निकात जो मैंने सोचे थे उसी तरतीब के साथ सारे के सारे बयान कर दिए और मैं फारिग हो गया ज़हनी तौर पर। फिर मैंने इस्तग़फ़ार किया, अल्लाह से माफी मांगी कि आज मैंने अपने जहन पर बहुत ही इन्हिसार और एतमाद कर लिया और अल्लाह तुझसे नहीं मांगा, तो मुझे माफ कर दे, ये काफिर बैठे हैं, काफिर ने तकरीर किया, मुशरिक ने, तो इसके सामने तो मुझे रुसवा न कर, मैं तेरा आजिज बंदा हूं, मुसलमान हूं। तो कहते मैं खड़ा हुआ तो मैंने देखा कि सामने कुछ लोग साइमन कमीशन का अलामती जनाजा बना के तो उसको उठा के जा रहे थे जलसा के आखिर में और नारे लगा रहे थे साइमन कमीशन मुर्दाबाद। तो ये अल्लाह ताला ने मेरे लिए उनवान बांधा, मुझे मुहैया फरमा दिया। तो मैंने वो जनाजा देखा तो फौरन गालिब का शेर जो है वो खटाक से मेरे जहन में अल्लाह ने डाला कि हुए मर के तुम जो रुसवा हुए क्यों न घर के दरिया, न कहीं जनाजा उठता न कहीं मजार होता, न कभी जनाजा उठता न कहीं मजार होता। तो वो ऐसा बरमहल शेर जो है वो लोगों ने सुना और उस पर मोतीलाल नेहरू जो है फड़क उठे और कहने लगे अरे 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 वो। और मैंने कहा बैठो बस, अब अल्लाह ताला ने मेरी मदद कर दी है, अब देखो क्या होता है। तो मैंने अल्लाह का शुक्र अदा किया और फिर गुफ्तगू हुई और सबकी तकरीरें जो है वो मलिया मेट हो गई। लेकिन इस पर तकब्बुर नहीं फरमाते थे। आखिरी दौर में ये भी हुआ कि एक दिन बैठे हुए खुद कलामी शुरू कर दी, अपने आप को कोसने लगे, क्या हो तुम, आता है तुम्हें क्या, क्या पढ़ा तुमने, क्या तुमने तकरीर की, दिमाग खराब हो गया तुम्हारा। तो वो पास बैठे हुए दोस्त थे अबा, उनमें मौलाना मोहम्मद यासीन रहमतुल्लाह अलैह, वो सुनाया करते थे। हम परेशान हो गए कि शाह जी के जहन पर कोई असर हो गया। कहते कुछ देर बाद तबीयत बहाल हुई तो हमने अर्ज किया कि शाह जी क्या हुआ आपको, क्या बातें कर रहे थे। फरमाया कुछ नहीं, बस बैठा था ऐसे, जहन जो है वो एक जलसे की तरफ चला गया, दिल्ली का जलसा था, लाखों लोग थे सुनने वाले और कुछ तकरीर हुई थी, तो मेरे दिल में ये बात आई कि क्या तकरीर की तुमने, क्या खिताबत का अंदाज था और क्या लोगों का जोश व खरोश था और क्या लोगों की मोहब्बत थी और क्या गुफ्तगू की तुमने, ऐसी कौन करेगा। तो ये शैतान मेरे दिल के अंदर ये वसवसे डाल रहा था, तो मैं अपना इलाज कर रहा था, मैं तो अल्लाह से माफी मांग रहा था, मुझे आता क्या है, मेरे पास है क्या, मैं तो उसका इलाज कर रहा था कि जो वसवसा मेरे अंदर आया। तो ये भी खुद एहतसाबी भी साथ है। तो अल्लाह ताला ये सिफत अता फरमा दें तो इस पर इतराना भी नहीं चाहिए और तकब्बुर नहीं करना चाहिए। इल्म आजिजी पैदा करता है, इनकसारी पैदा करता है और इसी इज्ज़ और इनकसार के अंदर ही अल्लाह ताला इज्जत अता फरमाते हैं।
हमारे मुल्तान में मौलाना मोहम्मद असलम रहमतुल्लाह अलैह थे, तबलीगी जमात के बहुत बड़े बुजुर्गों में थे और निश्तर मेडिकल कॉलेज की मस्जिद के इमाम और खतीब भी थे। इस जमाने में मजलिस अहरार इस्लाम में रहे और हजरत अमीर शरीयत रहमतुल्लाह अलैह के रफका में से थे। कुरान करीम भी कुछ उसी अंदाज में पढ़ते थे और अल्लाह ताला ने उनकी गुफ्तगू में बड़ा ही असर रखा था। एक दिन उनसे हमारे एक दोस्त हैं, मेरे साथी हैं, पढ़ते रहे मौलाना हबीबुर रहमान, वो इस वक्त उसी मस्जिद में निश्तर मेडिकल कॉलेज की मस्जिद में इमाम हैं, खतीब भी हैं। कहते मैंने पूछा कि हजरत आप जुमे की तकरीर की तैयारी कैसे करते हैं? भाई बस वो जुमे को अल्लाह पाक फजर की नमाज में हमें उठा देते हैं, तो अल्लाह की तौफीक से हम फजर की नमाज जमात के साथ पढ़ते हैं। बस भाई फिर हम अल्लाह तौफीक अता फरमाते हैं तो इशराक भी पढ़ लेते हैं, कुरान करीम की तिलावत भी हो जाती है, सूरह यासीन की तिलावत भी हो जाती है। तो बस भाई अल्लाह तौफीक देते जाते हैं, फिर घर आते हैं, अभी नाश्ता करते हैं, चाय पीते हैं, कुछ देर थोड़ा आराम करते हैं भाई, फिर हम गुसल करते हैं, फिर हम अच्छे से कपड़े साफ सुथरे पहनते हैं भाई, खुशबू लगाते हैं, फिर हम मस्जिद में आ जाते हैं। तो हमारे दोस्त कहने लगे कि मैं सोचता रहा कि ये तकरीर की तैयारी है, ये क्या है? तो उसके बाद फरमाया, तो मेरे भाई जब हम मस्जिद में दाखिल होते हैं तो दो रकात तहियतुल मस्जिद पढ़ते हैं और फिर दो रकात सलातुल हाजत पढ़ते हैं, अल्लाह से दुआ करते हैं। बड़ा कमाल जुमला इरशाद फरमाया, या अल्लाह तेरी मखलूक तेरा दीन सुनने के लिए आएगी अभी मस्जिद में, तो अल्लाह मेहरबानी फरमा दे, मुझे दीन सुनाने और समझाने की तौफीक अता फरमा दे, ऐसा ना हो कि मेरी वजह से तेरी मखलूक का वक्त जाया हो। तो बस अल्लाह पाक बरकत डाल देती है। ये चीजें भी हमारे पेश नजर रहनी चाहिए। अब मैं खिताबत पर अमीर शरीयत रहमतुल्लाह अलैह के कुछ अकवाल आपको सुनाना चाहता हूं। शोरश काश्मीरी मरहूम ने इनको नकल किया। वो नकल करते हैं कि शबे बरात का मौका था, किसी ने पूछा शाह जी खिताबत क्या है? जवाब दिया आतिशबाजी। अहबाब खिलखिलाकर हंसने लगे। फरमाया हंसते क्यों हो, खिताबत आतिशबाजी नहीं तो और क्या है? इसमें पटाखे, हवाइयां, महताबियां, अनार, फुल झड़ियां सब शामिल हैं। खिताबत अपना कोई मौजू नहीं रखती, लेकिन हर मौजू के इबलाग का नाम है। और खतीब वही कामयाब होता है जो आवाम को उनकी सतह से उठाकर अपनी सतह पर ले आए। ये पहले भी मैं सुना चुका आपको। खिताबत फनून लतीफा की गैर मरई आवाज के इज्तमाई हुसन का नाम है। चेहरों का हुसन आंखें चुनती हैं, आवाज का हुसन कानों से चुना जाता है। फरमाया तकरीर के लिए अव्वल चीज जबान है कि जिसमें कलाम करते हो उस पर कितनी कुदरत हासिल है। रहा लहजा तो जबान के लिए सोने पर सुहागे की तरह है, और रवानी तकरीर के लिए साइकिल है, और जहानत तलवार की काट है। जराफत इसमें इतनी हो जितना हसीन चेहरे पर तिल होता है। हरकात और सकनात खतीब की वजाहत के निशान हैं। इनसे खिताबत वाज़े होती है। और इनफरादियत के मुतल्लिक फरमाया वो खिताबत का तुर्रा है। कुदरत हर खतीब को एक बांकपन बख्शता है, कुदरत हर खतीब को एक बाकपन बख्शती है जो इखलास और मेहनत से परवान चढ़ता है। बाकी मौजू मजमून दावत या पयाम के बगैर तकरीर इसके सिवा कुछ नहीं कि अल्फाज का नखरा है, उसमें मकसदियत ही नहीं है। फरमाया कि खिताबत इबलाग की मेराज का नाम है, जिससे दिमागों में अफकार को राह मिलती और दिलों में तहरीक पैदा होती है। तकरीर अल्फाज व मतालिब की मीनाकारी है, वाज अकीदा की आबियारी है, और पार्लिमानी तकरीर
افہام و تفہیم کی نمائش ہے، مذاکرے یا مباحثے افکار و اذہان کی شطرنج ہیں، اور عوامی خطابت کے متعلق فرمایا کہ شعلہ و شبنم کا آمیختہ ہے، اور اس میں وہی لوگ کامیاب ہوتے ہیں جو لوگوں تک پہنچ سکتے ہیں، انسانوں کے سر اکٹھے کر کے ان کے قدم ملا دینا خطابت کا منتہا ہے۔ اب یہ انہوں نے جس انداز میں اس کو بیان فرما دیا شاہ جی نے، تو یہ کسی ادارے سے انہوں نے اس کی ٹریننگ نہیں لی، بس خطابت یہ کچھ فطرت بھی ہوتی ہے۔ ہمارے ماضی کے ایک بڑے معروف خطیب بھی تھے، مبلغ بھی تھے، حضرت مولانا دوست محمد قریشی رحمۃ اللہ علیہ، تنظیم اہل سنت کے پلیٹ فارم سے ایک عرصہ وہ کام کرتے رہے، اللہ تعالیٰ ان کی قبر کو منور فرمائے۔ امیر شریعت کے متعلق ایک جملہ انہوں نے فرمایا کہ خطابت ان کا فن نہیں، فطرت تھی۔ اب یہ ہر آدمی کو تو یہ چیز حاصل نہیں ہوتی، بہرحال ہم نے تو کچھ نہ کچھ فیض حاصل کرنا ہے، اکتساب کرنا ہے، اس کے بغیر تو ہم آگے بڑھ نہیں سکتے۔ اب جیسے انفرادیت کے متعلق فرمایا کہ یہ ایک خصوصیت ہوتی ہے کسی مقرر کی، کسی خطیب کی، تو عام طور پر ہم دیکھتے ہیں کہ آج کل بعض ہمارے خطیب جو ہیں ان کے سوشل میڈیا پر جو کلپ ہیں وہ یعنی ایک جوکر کے اور ایک لطیفہ باز کے طور پہ وہ ان کا تعارف ہے کہ انٹرٹینمنٹ ہے، اور آپ بور ہیں تو وہ نیٹ سے اس کا ایک کلپ نکالیں اور سن لیں، آپ کو طبیعت جو ہے وہ بالکل تر و تازہ ہو جائے گی، آپ فریش ہو جائیں گے۔ یہ لوگوں کو ہنسانا یعنی یہ مستقل ایک ہی کام کہ آپ گفتگو ہی ایسے انداز میں کر رہے ہیں کہ جس کے اندر یعنی لطیفہ گوئی ہے، حدیث پاک میں اس انداز گفتگو کی مذمت آئی ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے، بڑی وعید آئی ہے اس کہ آپ کی پہچان ہی یہی ہو کہ آپ لوگوں کو ہنساتے ہیں اور کام ہی کوئی نہیں کرتے۔ استغفر اللہ استغفر اللہ، تو اپنی پہچان جو ہے وہ دائی اور ایک مبلغ کے طور پر آدمی کو قائم کرنی چاہیے۔ تو خطیبان عصر کے نام بھی ایک پیغام امیر شریعت سید اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا میں آپ کو سناتا ہوں اور اسی پر گفتگو کو ختم کرتا ہوں۔ فرمایا کہ مقرر کے لیے خوش گفتار اور خوش خلق ہونا لازم ہے۔ قرآن مجید کی دعوت سراسر خوش خلقی پر مبنی ہے، ایک شخص مبلغ بھی ہو اور بدخلق بھی ہو تو وہ نہ صرف اپنے علم اور دعوت کا دشمن ہے بلکہ لوگوں میں برے اثرات پیدا کرتا ہے۔ انسان کے بہت سے روگ اس کی زبان سے پیدا ہوتے ہیں، جس انسان کی زبان قابو میں نہیں وہ اپنا دشمن ساتھ رکھتا ہے۔ اگر تم مخلوق خدا کے دلوں پر قبضہ کرنا چاہتے ہو تو اپنے اندر خوش خلقی کی صفات پیدا کرو۔ خوش گفتاری اگر گفتگو یا تقریر کا جوہر ہے تو خوش خلقی انسان کا زیور۔ خطابت انبیاء کی میراث ہے، یہ پہلے بھی میں آپ کو سنا چکا ہوں۔ پھر فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ اور ہارون علیہ السلام کو فرعون سے ہم کلامی کے لیے نصیحت فرمائی، وَقُولَ لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا لَعَلَّهُ يَتَذَكَّرُ أَوْ يَخْشَى، کہ آپ دونوں فرعون سے نرم و گداز گفتگو فرمائیں، ہو سکتا ہے وہ نصیحت حاصل کرے۔ اور قرآن کریم نے حسن مخاطبت کی تذکیر عام یوں فرمائی، وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا، بات وہ کرو جو حسن بکھیرے۔ گفتگو میں حسن ہو، اخلاق ہو، اس کے اندر دلیل ہو، اس کے اندر علم ہو، حجت ساتھ ہو، سوچ سمجھ کر بات کی جائے، ایسی بات نہ کی جائے کہ دوسرے لمحے آپ کو اس بات پر معذرت کرنی پڑے۔ تو قرآن، حدیث، سنت، سیرت طیبہ، سیرت صحابہ، سیرت صحابیات، آثار صحابہ اور صحابیات، یہ وہ بنیادیں ہیں کہ اس پر اگر ہم کھڑے ہو کر ہم اپنے پیغام کو آگے پہنچائیں گے، اس کی روشنی میں ہم اپنا سفر کو طے کریں گے تو ہم منزل پر بڑی کامیابی سے پہنچیں گے، اور گرد و پیش کے جتنے بھی
मसाइल हैं, जो फितने हैं और जो मसाइब हमारे लिए पैदा होने वाले हैं, वो उस खुद खत्म हो जाएंगे और अल्लाह ताला हिफाजत फरमाएंगे। और हमारे बुजुर्गों का ये मामूल रहा है कि तकरीर से पहले भी इस्तिग़फ़ार और अल्लाह से नुसरत तलब करके अपनी गुफ्तगू का आगाज किया जाए, और तकरीर के दौरान भी अगर कोई बात ज्यादा मुअस्सर हो जाए और सामीन की तरफ से दाद मिले तो उस वक्त भी दिल के अंदर अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़म्बिन व अतूबु इलैही पढ़ लेना चाहिए, ताकि शैतान इस दौरान भी जो वसवसा अंदाजी करके किब्र पैदा करता है वो फौरन खत्म हो जाए और गुफ्तगू अल्लाह के यहां कबूल हो जाए, और तकरीर के बाद भी अल्लाह का शुक्र अदा किया जाए कि या अल्लाह कि तूने मुझे तौफीक दी, मैंने तेरे दीन को बयान किया तेरी तौफीक से, या अल्लाह इसको कबूल फरमा ले। तो हम अगर इन बातों को सामने रखकर अपने इस खिताबती सफर को, इस दावती और तबलीगी सफर को हम लेकर आगे बढ़ते रहेंगे तो इंशाल्लाह कामयाबी की तरफ जाएंगे, और हमारे सामने कुरान करीम ही का मनहज होना चाहिए। उद्उ इला सबील रब्बिक बिल हिकमा वल मौइज़तिल हसना वजादिलहुम बिल्लती ही अहसन। आपसे कोई मुनाजरा भी करेगा और उसकी गुफ्तगू में तुंदी और तेजी भी आ सकती है, वो बदतमीजी भी कर सकता है, लेकिन आपके और उसके दरमियान बड़ा वाज़े फर्क होना चाहिए। उस अंदाज में आप उसे जवाब मत दें जिस अंदाज में वो आपसे मुखातिब हुआ है, उसने बदतमीजी की है तो आप उसके जवाब में पूरे अखलाक के साथ, इल्म की दलील और हुज्जत के साथ, मोहब्बत के साथ जब उसको जवाब देंगे तो वो घायल हो जाएगा और वो कायल हो जाएगा। अल्लाह तबारक व तआला आपको जज़ाए खैर अता फरमाए और आपको जिंदगी की आइंदा राहों पर कामयाबी से हमकिनार करे। अल्लाह आपको दीन का दाई और मुबल्लिग़ बनाए और खिताबत के जरिए आप अपनी इस मेहनत को लेकर आगे बढ़ते रहें, और अल्लाह सुबहान व तआला आपको बेपनाह अजर अता फरमाए। मैं आप सबका शुक्रगुजार हूँ, दाई हजरात का भी और आप सब सामईन का भी। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।